अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास। आप देख रहे हैं बर्ड्स विरीज चैनल की फ्रेश एपिसोड के अंदर। दोस्तों आज आपको मैं जो सेटअप विज़िट करवा रहा हूँ, ये हमारे एक दोस्त हैं उस्मान साहब, इनके सेटअप पे आया हूँ। ये देखिए एक छोटा सा सेटअप, बहुत प्यारा सेटअप है। ये है जी उस्मान भाई। क्या हाल है उस्मान भाई? ठीक है जी, माशाल्लाह। आपके पास विज़िट कर रहे हैं, सुनाएं ये कैसे बर्ड्स वगैरह रखे हुए हैं, क्या कुछ रखा हुआ है, थोड़ा सा हमारे दोस्तों को बताएं, यूट्यूबर दोस्तों को। भी ये है स्विनो का पेड़। अच्छा, वो मस्तकी का सेट लगा हुआ सर। ये मस्कती है? जी जी, वो मस्तकी है। अच्छा, ये अंडे वगैरह दे रहे हैं? जी जी, अंडे देते हैं, ये ब्रीडर है सर। माशाल्लाह माशाल्लाह। और ये ग्रे पीकॉक है। अच्छा, ये थोड़ा सा दरवाज़ा खोल के चेक करवाएंगे हमें डोर्स के। और ये पेयर आपने परचेज़ किया अभी? जी जी, ये रिसेंटली? जी जी। कितने का हुआ ये पेयर? ये 1 लाख रुपए का 1 लाख का हुआ है। जी जी। और क्या एज है तकरीबन इसकी? ये सर 3 साल का पेड़ है ये। माशाल्लाह। तो इसकी वैसे ब्रीडिंग सीजन क्या कौन सा होता है? ये सर मार्च से पहले ये ब्रीड शुरू कर देता है। अच्छा, जी जी। तो अंडों की इसकी क्या एवरेज होती है? अंडे ये देते हैं सर तकरीबन 14 अंडे देती है ये। अच्छा, जी जी। माशाल्लाह। मस्कती चकोर आपके पास बहुत प्यारे प्यारे लगे हुए हैं। ये फीमेल के सर क्यों फटे हुए हैं? ये फीमेल का एक ही सर फटा होगा, वो दूसरी फीमेल इसको मारती है। अच्छा। रिंग डाला हुआ है। ये उसको ना एक वो यूके वाले ब्लेंडर बिट आती है, वो डाल दें, या उसको ब्लेंडर लगा दें, ये फिर नहीं मारेगी। ये रिंग डाले हुए भी मारती होगी। नहीं, रिंग डालते भी ये मार रही है ना। इसका मैं आपको एक सोल्यूशन बताऊंगा, वो आप डाल दीजिएगा रिंग, जो मोटे वाला वो वाइट कलर वाला यूके वाला रिंग आता है ना, वो आप डाल दीजिएगा, उससे नहीं मारेगी। माशाल्लाह, ये बहुत अच्छी इनके पास वैरायटी है दोस्तों, और आउटस्टैंडिंग किस्म की इनके पास वैरायटी है। और ये इनका ये स्विनो का पेयर है जी, ये वो भी चेक करते हैं। माशाल्लाह केजेस का सेटअप देखिए, छत पे एक छोटी सी छत पे एक बहुत प्यारा सेटअप बना हुआ है, और आउटस्टैंडिंग वैरायटी इनके पास माशाल्लाह। इंपोर्टेड पेयर है ये अपना स्विनो का। इसकी फीमेल को देखिए रिंग पड़ा हुआ है, और ये भी माशाल्लाह बहुत प्यारी वैरायटी है जी। ये मेल है स्विनो का, और आउटस्टैंडिंग वैरायटी है इनके पास। बाकी वैरायटी भी आपको दिखाते हैं। और ये मस्कती चकोर है इनके पास। वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, और अगर चैनल पे नए हैं तो उसको सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद साथ में बेल आइकन का बटन आए, इसको ज़रूर प्रेस करें, ताकि जितने भी हम वीडियोस अपलोड करें इसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और माशाल्लाह उस्मान भाई, ये बताएं, ये जो वाइट चकोर आपने रखे हुए हैं, ये अपने घर की ब्रीड है या कहाँ की ब्रीड है? ये घर की ब्रीड है, ये सारे बच्चे का घर की। अच्छा, ठीक है। इनका जो ब्रीडर माँ बाप है वो दूसरे। तो ये फॉर सेल है? नहीं, ये कोई फॉर सेल वैरायटी आपके पास अभी पड़ी हुई है, कोई रखी हुई है फॉर सेल की वैरायटी? सारा कुछ सेल कर चुके हैं, ब्रीड वगैरह? अच्छा, वैसे इसका क्या रेट होगा वाइट चकोर के ब्रीडर पेयर का? अराउंड क्या चल रहा है रेट? ब्रीडर पे का जो रेट चल रहा है भी, वो पट्ठों में 25,000 का रेट चल रहा है। 25,000 रुपये पट्ठों का रेट चल रहा है, जो इस साल ब्रीड करेंगे। ये अभी पट्ठे हैं? जी, ये पट्ठे, यानी कि अभी ये रेडी टू ब्रीड है, और ये फॉर सेल नहीं है अभी? नहीं, ये फॉर सेल। ठीक है। अच्छा, तो कोई ब्रीडर पेयर आपके पास कोई फॉर सेल है वाइट में? नहीं। अच्छा, अभी फॉर सेल नहीं बढ़ा हुआ। ये कितने मेल और कितने फीमेल है? ये 3 मेल है। अच्छा, और 2 फीमेल है। 2 फीमेल्स हैं और अराउंड 3 मेल्स हैं। एक मेल उधर पड़ा हुआ। अच्छा, यानी कि आपके पास टोटल 4 मेल्स रह गए हैं और 2 फीमेल्स अभी रह गई हैं शॉर्टेज की वजह से। यानी आपको फीमेल्स मोर जो है ना, उसमें मोर देन नीड है आपको, और चाहिए आपको। और ये आपके पास जो सेट पड़ा हुआ है, ये रेड गोल्डन का दिखाएंगे हमें। ये इनका चेक करते हैं जी, रेड गोल्डन का सेट है। छोटे से सेटअप पे लगा सकते हैं जी, इस तरह देखें कितना बड़ा शौक हो रहा है, कितनी इंटीक वैरायटी उन्होंने लगाई हुई है। लाजमी नहीं कि आपके पास बहुत बड़ी छत हो, छोटी सी छत पे भी माशाल्लाह आप देख सकते हैं क्या प्यारी वैरायटी है, और किस तरह एग्रेसिव है, बिल्कुल हैंड टेम उन्होंने किए हुए इनको, और ये फ्रेंडली है बहुत माशाल्लाह। और उस्मान भाई, इनकी फीड में आप क्या डाल रहे हैं? ये इनकी फीड भी देखिए जी, अपनी बना के ये फीड डाल रहे हैं सारी। क्या क्या वैरायटीज़ में डालते हैं फीड में? तो इसमें 3 नंबर फीड होती है अवकाश भी। अच्छा, दालें मिक्स होती हैं इसमें। अच्छा, लेंटल कुछ सीड सारे आप जो है दालें जी। वगैरह मिक्स कर रहे हैं आप इसमें? और कुछ जो है ना बार्ड जून वाले हैं अच्छा। के पास। अच्छा, उनसे हम लेके आते हैं, दाना मिक्स होता है, उसमें काफ़ी ज़्यादा चीज़ें होती हैं अच्छा, जो मिक्स करके इनको हम डालते हैं। अच्छा, और फिश अच्छा। ऑयल है जो उसमें डाल के आजकल आपको पता मौसम जी हाँ, ठंड की वजह से डाल रहे हैं बिल्कुल। अच्छा, ये आपके पास इस साल की ब्रीड के पट्ठे आपने रोके हुए हैं जी? जी जी माशाल्लाह। 2 मेल हैं अर्लियर के हैं? जी जी। और 2 माशाल्लाह, जो है ना ये इसमें 3 फीमेल्स आ रही हैं, और वो एक जो है एलियट की ये फीमेल हाँ, ये इसकी गर्दन का क्या हुआ हुआ है? किसकी, ये एक मादी को ना लकवा हुआ है। अच्छा, ये तो वैसे ब्रीड करेगी, क्योंकि मेरे पास एक फीमेल थी चकोर की, वो भी इसी तरह थी, लेकिन वो ब्रीड कर रही थी, कंफर्म ब्रीड करती है। ये इतना है कि ये इंशाल्लाह अंडे देगी आपके पास।
तो ये इलियट की फीमेल है जी और मेल एक आपके पास पेयर भी था इलियट का। इलियट का पेयर था, एक फीमेल जॉनसन वो मेल एक्सपायर हो गया था बस। ओ अच्छा, और यानी आपने मजीद अभी पेयर अब लगा रहे अभी हैं। मैंने लगाना है पेयर, मैंने अच्छा मंगवाया अच्छा, हुआ, वो पेयर आ रहे हैं रहा आपके पास अभी। जी जी आ रहा है। अच्छा माशाल्लाह। और ये आपके पास रिवीज का सेट है जी। जी ये रवीज का सेट। और इसके अलावा उस्मान भी क्या कुछ लगाया हुआ आपने? इसके अलावा कैलिफोर्निया कोयल है। अच्छा जी, वो भी आप दिखाएंगे भी। माशाल्लाह आपका जो मेल है रिवीज का, वो मेरे वाले मेल से भी काफ़ी लॉन्ग टेल में है और बहुत ज़बरदस्त माशाल्लाह वैरायटी आपके पास लगी हुई है उस्मान भाई, बहुत प्यारी वैरायटी है। दूसरे बर्ड्स भी आप दिखाएंगे हमें? जी जी मैं दिखाऊंगा। चले वो हमें दिखाएं। तो दोस्तों आप इनके दूसरे बर्ड्स भी देखते हैं, मैं वो सेटअप पे जाता हूँ, छोटे से केजेस वगैरह में उन्होंने कुछ बर्ड्स लगाए हुए हैं, वो भी चेक कर लेते हैं। फिर आपको मैं बताता हूँ कि उनके पास वो क्या क्या बर्ड्स हैं जो आपको लगाने चाहिए छोटे सेटअप के लिए या बड़े सेटअप के लिए। वो देखिए वो अच्छा। जो सा ना ये ब्रीडर पेयर है मेरा। अच्छा जी व्हाइट स्कोर का, इसी के बच्चे जी उस्मान भाई ये बताएं। अच्छा ये आपका ब्रीडर पेयर है, जो पट्टे बाहर पड़े हुए हमने देखे हैं वो ये इसका सारे पेयर है। बच्चे इसी के। माशाल्लाह जी, बहुत आउटस्टैंडिंग वैरायटी है। तो ये फॉर सेल तो नहीं है अभी? नहीं, अच्छा, ये अपने शौक के लिए हमने लगाया हुआ है। ये फॉर सेल नहीं है आपका, सिर्फ शौक के लिए लगा हुआ है, यानी अभी इनके पास चकोर में कोई वैरायटी फॉर सेल नहीं है, तीतर फिजेंट में, यानी अभी सिर्फ शौक के लिए लगी हुई है। तो और नीचे वो एक जो है एल्बिनो ठीक है, ये देखिए जी माशाल्लाह इनके पास तीतर का पेयर लगा हुआ है, बहुत प्यारा पेयर है, मेल है। और ये अल्बाइनो चकोर है इनके पास, अनफॉर्चुनेटली इसकी फीमेल एक्सपायर हो गई है। देन जो है वो अभी फीमेल जिसकी वो परचेज़ की है उस्मान भी आपने? जी जी परचेज मैंने की है। अच्छा, आ जाएगी। कोयटा से परचेज़ की है। जी जी ठीक है। और ये जो तीतर का पेयर है ये हमें बहुत एग्रेसिव हो रहा है जरा, ये आपका टेम हुआ है? ये टेम है। अच्छा माशाल्लाह माशाल्लाह, ये देखिए जी भाई दोस्तों, ये देखिए माशाल्लाह बहुत प्यारा पेयर है, आउटस्टैंडिंग पेयर है। ये ईरानी का है, जी जी एक वाइट चकोर इधर भी बंद हुआ है इनका। ये मेल जरा बीमार। अच्छा, और ये पट्टे हैं जी इनके पास वाइट तीतर के, सॉरी ईरानी तीतर के। ये फॉर सेल है? अच्छा, ये भी फॉर सेल नहीं है। और ये क्या लगाया हुआ है जी आपने? माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा, ये वो खुमरे हैं। अच्छा, ये भी ब्रीड कर रहे हैं आपके पास? जी ये तो बहुत बड़ी है। और इसके अलावा एक पेयर ये इनके पास लगा हुआ है जी, ये भी बहुत प्यारा पेयर है रानी तीतर का। ये चेक करते हैं इसका थोड़ा दरवाज़ा खोल के, ये देखिए जी माशाल्लाह, साइज़ इसका चेक करें दोस्तों। उस्मान भाई एक पेयर कितने का आपने परचेज़ किया था ये बता दें दोस्तों को? ये मैंने 10,000 रुपये का पेश किया। ये जो पेयर आपने 10,000 रुपये का लिया था। अच्छा, और वो उधर जो पड़ा हुआ है ये 12,000 रुपये का। ये 12,000 रुपये का परचेज़ किया था। और ये आपने क्या लगाया हुआ है? कैलिफोर्निया कोयल है। माशाल्लाह माशाल्लाह। ये कितने का पेयर आ रहा है अभी? ये इसका रेट है 10,000 रुपये। 10,000 रुपये का पेयर चल रहा है। अच्छा, वैरायटी माशाल्लाह आपने बहुत प्यारी लगाई हुई है। तो दोस्तों ये देखें इनके पास ये कैलिफोर्निया कोयल्स लगी हुई हैं, मुख्तलिफ वैराइटीज़ जो थी मैंने आपको दिखा दी है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर इसका जो है ना हमें रिप्लाई करिएगा। और मैं हमेशा कहता हूँ कि बर्ड्स देखने के बाद माशाल्लाह ज़रूर का रिप्लाई किया करें, क्योंकि नज़र लगने से बच जाते हैं। हर बंदे का अपना शौक़ होता है, चाहे वो किसी भी लेवल का हो, और इनका माशाल्लाह शौक़ बहुत हाई लेवल का है, बहुत प्यारी वैरायटी उन्होंने लगाई हुई है। और वीडियो अच्छी लगे तो लाजमी आपने माशाल्लाह का कमेंट करना है। मुझे इजाज़त दीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।